अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज इस वीडियो में मैं आपको अपने एक दोस्त के 3 मुर्गों का शौक करवाऊंगा। तो देखें, जी पहला मुर्गा क्वालिटी देखें, फेस ताज देखें, चेहरे का शौक करें। तो इसने ना सब वो लड़ाने वाले मुर्गे रखे हुए हैं, तो इसे वो शौक है लड़ाने का। तो इसके मुर्गे उस हिसाब के होंगे जो इस वीडियो में मैं दिखा रहा हूँ। ये दूसरा देखें, लड़ाई के साथ साथ क्वालिटी भी है मुर्गे में। देखें ताज देखें, कलर देखें, नलियां देखें, फेस देखें। तीन किलो का ये मुर्गा है, बल्कि 3 किलो से भी कुछ ऊपर होगा, 31-32 ग्राम होगा। फेस का शौक करवाता हूँ, देखें फेस, आँख देखें। अब तीसरे मुर्गे का शौक करें। ये देखें माशाल्लाह, ये 2-3 दफ़ा जीता हुआ मुर्गा है हमारे ही इलाके में। तो मैंने कहा चलो आपको अपनी ब्रीड के अलावा और भी शौक करवाता रहूँ साथ। तो ये ब्रीडिंग के लिए छोड़ाया। साथ मुर्गियाँ देखें, माशाल्लाह काफ़ी क्वालिटी बर्ड है ये भी। नलियाँ पंजे देखें, कुरीज में बिल्कुल थोड़ा मुर्गियाँ भी इसी कुरीज खा रही हैं। ये देखें माशाल्लाह खड़े होने का अंदाज, माशाल्लाह से गर्दन देखें, मजबूती देखें इसकी। तो अभी चलता हूँ, नेक्स्ट वीडियो के साथ जल्द हाजिर होगा। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, मुझे दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़। आप वीडियो एंजॉय करें।